देखिए दोस्तों, पावरटेक यूरो 50 मट्टी लेके आ रहा है और देखिए किस तरह से मट्टी की खिंचाई कर रहा है। और ये लोड देखिए, ये लोड देखिए, ये देखिए लोड, और ये देखिए जियो कितना ऊबड़ खाबड़ जगह है, फिर भी देखिए कितनी मट्टी लेके किस तरीके से आ रहा है। अच्छा ट्रैक्टर है, ड्राइवर भी अच्छा है इसका, ड्राइवर दिवाकर यादव है।